रुको जरा। ये क्या है? मम्मा मम्मा मुझे सब उल्टा दिख रहा है। बेटा तू उल्टा ही बैठा है। जबरदस्त बात। ओह वाह, रोड की साफ सफाई चल रही है, रोड की। Oh no! खतरनाक वैन है भाई ये तो। किडनैपिंग वाली वैन है। अंदर एकदम खाली सीट उठ पकड़ के बस बैठा दो अंदर। वाह भाई लोग, वाह लोग इतने सस्ते नशे में क्यों रहते हैं यार। यूपी 70 DD 333333। ओ भाई हो जाए हम सब फ्री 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 फ्री।